क्या इस्लाम में बिल्ली पालना सुन्नत है या नहीं? तो चलिए बताते हैं। दोस्तों, आज बहुत से लोग अपने घरों में बिल्लियां पालना पसंद कर रहे हैं और वो लोग बिल्ली पालने को हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मानते हैं और ये कहते हैं कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी बिल्ली पाली थी। इस्लाम में बिल्ली पालना जायज़ है क्योंकि बिल्ली एक पाक जानवर है, इसलिए उसको पालने की इजाज़त हमें इस्लाम देता है। और हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी जिनका नाम हज़रत अबू हुरैरा है, वो बिल्लियाँ पाला करते थे, इसलिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको अबू हुरैरा के नाम से पुकारा था, जिसका मतलब होता है बिल्लियों वाला। लेकिन ऐसी कोई हदीस नहीं है जिसमें ये बताया गया हो कि बिल्ली पालना नबी की सुन्नत है और हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी बिल्ली पाली थी।